This is the entrance test paper of sociology, year 2020. Let us begin with question number first. Question number first is that Weber believed that ... motivated the believers to work hard, to be successful in business and reinvest their profits in further development. The correct answer for this question is Protestant ethic, because Protestant ethic hi unko motivate kar rahe the work hard karne ke liye. Protestant ethics kon kon se the? Money begets money, don't waste your time and money in wasteful activities, theek, invest in business, etc. These were Protestant ethics. So ye Protestant ethics inko majboor kar rahe the Protestants ko, especially Calvinists ko, work hard, you had to invest in business in order to gain further development. So correct answer, Protestant ethic and spirit of capitalism is the correct answer for this question. Who said things have now come to such a pass that the individuals must appropriate the existing totality of productive forces, not only to achieve self-activity but also merely to safeguard their very existence? ये कार्ल मार्क्स ने कहा है कैपिटलिस्ट सोसाइटी के कॉन्टेक्स्ट में, ठीक है. कार्ल मार्क्स इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर थ्री, अगस्कोम डेवलप्ड डैश इन एन अटेम्प्ट टू रेमेडी द सोशल मैलाइस ऑफ द फ्रेंच रेवोल्यूशन, कॉलिंग फॉर ए न्यू सोशल डॉक्ट्रिन बेस्ड ऑन साइंस. एक्चुअली जब फ्रेंच रेवोल्यूशन चल रहा था, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन चल रहा था, तो वहाँ पे कुछ प्रॉब्लम्स आए थे ड्यू टू सोशल प्रॉब्लम्स क्रिएट हुए थे. सोशल ऑर्डर धर्म भरम हो चुका था, ठीक. तो अगस्कोम ने और इमानुएल दुर्खाइम और बहुत सारे सोशलिस्ट और पॉलिटिकल साइंटिस्ट ने प्रॉमिस्ड दैट वी विल ब्रिंग स्टेबिलिटी एंड ऑर्डर इन अवर सोसाइटी. मगर फॉर दैट कैसे अगस्कोम ने पॉजिटिव फिलोसफी को डेवलप किया है इस दौरान इन ऑर्डर टू हाईलाइट द प्रॉब्लम्स क्रिएटेड बाई फ्रेंच रेवोल्यूशन एंड industrial revolution. Because you must know that when we are talking about emergence of sociology, in that context we say that sociology emerged as a response to the forces of change, such as the forces caused by industrial revolution and due to French revolution. So positivistic philosophy, Agascombe developed positive philosophy in an attempt to remedy the social malaise, those problems which were created by French revolution. ठीक, इसने इसी में नोट डाउन किया और इसी के सहारे उनको आंसर देने की कोशिश की. विच आर द फॉलोइंग इज नॉट द एग्जाम्पल ऑफ नॉन मेटेरियल सोशल फैक्टर. ये जो तीनों ऑप्शंस है, मॉरलिटी, सोशल करंट एंड कलेक्टिव कंसर्नस, दीज आर नॉन मेटेरियल सोशल फैक्टर्स. ठीक, जो आई डोंट नो व्हाट इज द फोर्थ ऑप्शन, बट आई कैन से दीज आर ऑल द नॉन मटीरियल एस्पेक्ट्स ऑफ सोशल लाइफ, नॉन मटीरियल एस्पेक्ट, या वी कैन से दैट नॉन मटीरियल सोशल फैक्ट्स. क्वेश्चन नंबर सिक्स, द इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन गेव राइज टू, इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ने किसको बढ़ावा दिया है? सिंपली इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन ने कैपिटलिज्म को बढ़ावा दिया है, क्योंकि इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन के ही जरिए कैपिटलिस्ट वजूद में आ गए. ठीक, कैपिटलिस्टिक सिस्टम केम इन टू एक्जिस्टेंस ओनली आफ्टर इंडस्ट्रियल रेवोल्यूशन. A method whereby different societies of culture are analyzed objectively without using ... of one culture to judge the worth of another culture. Cultural relativism is the correct answer, क्योंकि cultural relativism में ये चीज़ देखते हैं. Cultural relativism is the correct answer for this question. Which school of thought believes that sociology is a specific and scope should be limited? Actually, those schools of thought are formal school of thought and synthetic school of thought in sociology. ठीक है, तो formal school of thought is stating that sociology specific science and its scope is limited. As compared to synthetic school is totally opposite of formal school of thought. But the correct answer for this question, formalistic school of thought. The extreme form of opposition to enlightenment was from, correct answer is French Catholic counter revolution philosophy. Because actually ये क्या कह रहा है question, extreme form of opposition to enlightenment. Enlightenment क्या था? Enlightenment I have already stated this in earlier lecture. Enlightenment was a period that took place in 18th century in Europe that replaced traditional socio economic and religious beliefs. And gives emphasis on reason, rationality, factors, logic, etc.
फ्रेंच कैथोलिक काउंटर रेवोल्यूशन फिलोसफी क्या कहते थे, दे वांट द स्टेटस को, एक्चुअली जिस तरीके से सोसाइटी चल रही है इसी तरीके से चलने दो, अब नई चीज़ें चेंज को एक्सेप्ट नहीं करना चाहते थे, तो दैट इज़ वाई फ्रेंच कैथोलिक काउंटर रेवोल्यूशन वॉज रियली अपोजिट ऑफ एनलाइटनमेंट. सो द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज सी पार्ट. सी एच कूली क्लासिफाइड ग्रुप सिंपली वी कैन से प्राइमरी एंड सेकेंडरी में सी एच कूली ने ग्रुप्स को क्लासिफाई किया है इंटू प्राइमरी एंड सेकेंडरी ग्रुप्स, यू मस्ट नो इट. टोनीज रिगार्डेड जेमिस शेफ्ट एज एक्सप्रेशन ऑफ रियल ऑर्गेनाइज्ड लाइफ. जेमिस शेफ्ट मीन्स कम्युनिटी, मगर कम्युनिटी की जो एक्सप्रेशन है दैट इज कम्युनिटी में जो होता है रियल ऑर्गेनाइज्ड लाइफ कम्युनिटी होती है एज कम्पेयर टू एसोसिएशन एंड सोसाइटी, क्योंकि वहाँ पे कम्युनिटी सेंटीमेंट्स होते हैं, एक दूसरे से वी फीलिंग जुड़ी हुई होती है. सो द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज एक्सप्रेशन ऑफ रियल ऑर्गेनाइज्ड लाइफ. क्वेश्चन नंबर 12. डायजेस्ट एफोर्ट्स टू द एक्सटेंट टू विच एप्लीकेशंस ऑफ द सेम रिसर्च टेक्निक प्रोड्यूस द सेम रिजल्ट्स. जहाँ पे हम सेम रिसर्च टेक्निक से सेम रिसर्च रिजल्ट्स गेन करेंगे उसको हम रिलायबिलिटी कहते हैं, उस तरीके को हम रिलायबिलिटी कहते हैं. रिलायबिलिटी मीन्स कि अगर एक बार हमने कोई चीज़ की और दूसरे बार उसको हम चेक करने की कोशिश करेंगे तो हम वी विल गेट द सेम रिजल्ट, दैट प्रोसेस इज कॉल्ड रिलायबिलिटी. विच अमंग द फॉलोइंग इज नॉट अमंग द मेन कैरेक्टरिस्टिक फीचर्स ऑफ कास्ट सिस्टम एज गिवन बाय जी एच गुरे. ठीक, जी एच गुरे ही हैज टॉक्ड अबाउट सेगमेंटल डिवीजन ऑफ सोसाइटी, restrictions on feeding and social intercourse, lack of unrestricted choice of occupation. इसके अलावा उसने एंडोगामी की बात की है, मगर यहाँ पे जो है ना, यहाँ पे एंडोगामी की बात नहीं कर रहा है, यहाँ पे एक्सोगामी की बात हो रही है. ठीक है, या ample choice in marriage, ample choice in marriage वहाँ पे नहीं होती है. ठीक, कास्ट सिस्टम में ample choice of marriage नहीं होता है. सो दिस वन इज, दिस बी पार्ट इज द रॉन्ग वन, एंड सो द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज बी, बिकॉज ए सी एंड डी ऑप्शन जो है ना जी एस गुरे की स्टडी का पार्ट है, तो मगर ये बी नहीं है. अकॉर्डिंग टू कोम, डायजेस्ट स्टडीज द फोर्सेज दैट होल्ड सोसाइटी टुगेदर. उसने कहा कि सोशल स्टैटिक्स एक ऐसी ब्रांच है जिसमें हम स्टडी करते हैं कि कैसे सोसाइटी को, कैसे सोसाइटी में स्टेबिलिटी रख सकते हैं, कैसे सोसाइटी में हम इक्विलिब्रियम रख सकते हैं, एंड हाउ एंड व्हाई दिस इक्विलिब्रियम एंड सोशल स्टेबिलिटी इज इंपॉर्टेंट फॉर द सर्वाइवल ऑफ द सोसाइटी. ठीक, तो अकॉर्डिंग टू कोम, डायजेस्ट स्टडीज द फोर्सेज दैट होल्ड सोसाइटी टुगेदर. सोशल स्टैटिक्स दैट ब्रांच विच थ्रू विच वी study the forces that hold society together. So correct answer is social statics. A common analogy means similarity. Analogy means similarity. Popularized by Herbert Spencer, present is the constituent elements of the society as organs that work towards the proper functioning of the body as a whole. The analogy is associated with. Actually, Spencer ने बात की है. Spencer, ये जो ऑर्गेनिक एनालॉजी है ना, ये पॉपुलराइज किसने किया है, इस सबसे पहले किसने बताया, हर्बर्ट स्पेंसर ने इसके ऊपर बात की है. ठीक है, ये इसका मतलब क्या होता है, एनालॉजी मीन सिमिलैरिटी. इसने सोसाइटी, एक ऑर्गेनिज्म को सोसाइटी के साथ जोड़ा, इसने कहा जैसे ऑर्गेनिज्म में बहुत सारे पार्ट्स है, वैसे ही सोसाइटी में बहुत सारी, जैसे ऑर्गेनिज्म में फंक्शनिंग होती है वैसे ही सोसाइटी में भी फंक्शनिंग होती है. ठीक, अब जैसे सोसाइटी में बहुत, जैसे ऑर्गेनिज्म में बहुत सारे पार्ट्स वर्क करते हैं इन ऑर्डर टू मेंटेन द होल, तो वैसे ही सोसाइटी में बहुत सारे पार्टनर्स हैं जो काम करते हैं इन ऑर्डर टू मेंटेन द होल ऑफ द सोसाइटी. ठीक, तो मगर ये किस, ये जो अपने व्यूज है ना, किस पर्सपेक्टिव में उसने रखे, किस पर्सपेक्टिव में उसने मेंशन किए, फंक्शनलिज्म में. सो फंक्शनलिज्म इज दैट पर्सपेक्टिव विच डील्स विद इंटीग्रिटी, विच डील्स विद स्टेबिलिटी, विच टेल्स अस दैट हाउ वी मेंटेन सोशल ऑर्डर एंड स्टेबिलिटी इन द सोसाइटी, या विच सपोर्ट दिस व्यू दैट सोसाइटी जस्ट लाइक एन ऑर्गेनिज्म, बिकॉज हर्बर्ट स्पेंसर इज ऑल्सो वन ऑफ द सपोर्टर ऑफ फंक्शनलिज्म. सो वी मस्ट नो फंक्शनलिज्म इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन, क्योंकि द एनालॉगी, जो सिमिलैरिटी इज एसोसिएटेड विद फंक्शनलिज्म से ही डील कर रहे हैं, और ये सिमिलैरिटी हम कहाँ पर देखते हैं, हम फंक्शनलिज्म में देखते हैं. According to Census of India 2011, the three main religions with higher number of followers are Dayatist and Dayatist respectively. Actually, जब हमें percentage के हिसाब से religious data रखना पड़ता है, तो हम पहले Hinduism है, लेकिन उसके बाद Islam है, उसके बाद Christianity है. पहले सबसे ज़्यादा population जो India में, that is of Hindus, and उसके बाद Muslims की, that is Islam, उसके बाद Christians की. So option C is the correct answer. The history of our hitherto existing society is a history of class struggle is statement of Karl Marx written in
इसने ये स्टेटमेंट है या स्टेटमेंट को भी याद रखना आपको, और ये किस में इसने लिखा है, कम्युनिस्ट मैनिफेस्टो में इसने ये बताया, ये स्टेटमेंट कार्ल मार्क्स ने। Actions which are planned and taken after evaluating the goal in relation to other goals and after thorough consideration of various means and consequences to achieve it are termed as, उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम Zwick rational कहते हैं। Max Weber ने चार types of action कहे हैं, एक तो हुआ traditional action, दूसरा हुआ motivational action जिसको हम effectual action भी कहते हैं, third हुआ Zwick rational जिसको हम goal oriented action भी कहते हैं, और fourth one is word rational जिसको हम value oriented rational action भी कहते हैं। ठीक, तो so correct answer for this Zwick rational is the correct answer for this question, क्योंकि हम उसको goal oriented भी कहते हैं, और यहाँ पे goals की बात हो रही है कि actions which are planned and taken after evaluating the goals इन रिलेशन टू गोल को मद्देनजर रख के बिल्कुल यहाँ पे काम किया जाता है। ठीक है, उसके बाद आफ्टर कंसिडरेशन साथ साथ में किसको, मीन्स को भी कंसिडरेशन में लाया जाता है। ठीक है, तो अचीव इट आर टर्म्स, उसको हम Zwick rational कहते हैं। ठीक, या गोल ओरिएंटेड एक्शन कहते हैं। In India, which language family has the highest number of speakers? Correct answer for this question is Indo-Aryan language family. सबसे ज़्यादा लोग यही बोलते हैं, मगर you must remember it that कि Indo-Aryan language family जो है ना, ये एक हिस्सा है, पार्ट है किसका, Indo-European language family का। ठीक, you must remember it। अगर आपको sequence देनी होगी कि बताइए सब इन चार ऑप्शन में सबसे ज़्यादा कौन है, उसके कम कौन है, उसे कम परसेंटेज वाले लैंग्वेज बोलने वाले कौन है, ठीक है, तो सबसे पहले आएगा, सबसे ज़्यादा जो लैंग्वेज इस्तेमाल करते हैं इंडिया में, इंडो आर्यन language family, second is Dravidian language family, third is Austroasiatic language family, fourth is Sino-Tibetan language family. So the correct answer for this question is Indo-Aryan language family. Question number 20, who has authored communalism in Indian politics? Rajni Kothari has written this book, isne iske alawa caste and politics bhi likhi hai, theek hai, so you must remember that book also. Interactionists are concerned with, interactionists simply किससे concerned होते हैं, definition of situation and self, क्योंकि अगर हम बात करेंगे C.H. Cooley की, वो भी interactionist है, Herbert Bulmer की है, ठीक है, और Mead है, तो they are also related with self, they are talking about self. Question number 22, सॉरी डियर व्यूअर्स, इसमें क्वेश्चन पेपर में ही प्रॉब्लम है, ये जो टेक्निकल एरर है, इट इज़ नॉट बिकॉज ऑफ मी, इट इज बिकॉज ऑफ द सॉफ्ट कॉपी of this paper, it is within the soft copy of this paper. Question number 22, an opinion survey is to be conducted. ठीक, एक सर्वे किया जाता है, related किसके related, smokers of a particular brand of cigarette, particular brand of cigarette के ऊपर इस्तेमाल, सॉरी एक सर्वे होने जा रहा है कि कौन लोग इस्तेमाल कर रहे हैं, कौन लोग नहीं कर रहे हैं। एट द फर्स्ट स्टेज, पहले स्टेज पे हम क्या करते हैं, वी मे पिक अ फ्यू पीपल हु आर नोन टू अस, जिनको हम जानते हैं, ठीक, पहले हम उनको लेते हैं, एंड कैन बी आइडेंटिफाइड टू बी द स्मोकर्स ऑफ द ब्रांड, बिल्कुल उनको हमने ये पता लगाया कि वो इस ब्रांड को इस्तेमाल करते हैं। एट द टाइम ऑफ इंटरव्यूइंग देम, जब हमने उनको इंटरव्यू किया है, वी मे ऑब्टेन द नेम्स ऑफ अदर पर्सनस नोन टू द फर्स्ट स्टेज सब्जेक्ट, ठीक है, हमने वहाँ से बहुत सारे अदर लोगों को, अदर लोगों की डिटेल्स हमें बहुत वहाँ से, हमें उन लोगों से जिनको हम इंटरव्यू कर रहे हैं उन्हीं से हमें बहुत सारे लोगों को पता चला जो ये ब्रांड इस्तेमाल कर रहे हैं। ठीक, दस द सब्जेक्टिव गो ऑन सर्विंग द सर्विंग एन इन्फॉर्मेंट फॉर द आइडेंटिफिकेशन ऑफ मोर सब्जेक्टिव, बिल्कुल इसी तरह हम आगे बढ़ते रहे तो इन्फॉर्मेशन हमें बाकी लोगों को भी मिलते रहे जो इस पर्टिकुलर ब्रांड को यूज़ करते हैं। ठीक, तो द सैम्पल गोज ऑन इंक्रीजिंग, बिल्कुल सैंपल इंक्रीज होता जा रहा है, लोग कौन या जो ये ब्रांड, पर्टिकुलर ब्रांड इस्तेमाल करते हैं, ठीक है, उन लोगों के नंबर इंक्रीज होता जा रहा है। ठीक, दिस वे ऑफ कलेक्टिंग सैंपल, इसको क्या कहते हैं, उसको हम स्नोबॉल कहते हैं, क्योंकि स्नोबॉल में एक चेन की तरह काम करते हैं, पहले एक इंटरव्यूअर को पता नहीं होता है या वेरी लेस इंफॉर्मेशन होती है अबाउट रेस्पोंडेंट्स, ठीक है, जब वो एक रेस्पोंडेंट को पकड़ता है तो फिर उनसे फर्दर रेस्पोंडेंट्स के बारे में जानने की कोशिश करता है, फिर फर्दर रेस्पोंडेंट, अगर एक रेस्पोंडेंट से हमने दो रेस्पोंडेंट हासिल किए, दो रेस्पोंडेंट से हमने चार रेस्पोंडेंट्स की को पता लगाया, चार रेस्पोंडेंट्स से हमने आठ रेस्पोंडेंट्स को, ऐसे ही चेन की तरह चलता है। ठीक है, जब तक एक इंटरव्यूअर का बिल्कुल जो इंफॉर्मेशन उसे चाहिए वो खत्म ना हो, जब तक वो कंप्लीट ना इंफॉर्मेशन करे, तब तक ऐसे प्रोसेस चलती रहती है, उसको उस टाइप के हम सैंपलिंग को स्नोबॉल सैंपलिंग कहते हैं।
Which among the following has propounded the cyclical theory of social change? Actually, Arnold J. Toney B. is the correct option क्योंकि इसी ने cyclical theory के बारे में बात की है, मगर इसके अलावा भी Oswald Spengler ने बात की है, ठीक है। मैं आपको एक suggestion दे रहा हूँ कि जितने भी theories of social change है उसको अच्छी तरह से पढ़िएगा, ठीक। Arnold Toney B. is the correct answer। इसके अलावा भी Oswald Spengler है, उसने cyclical theory of social change की बात की है। Ideal type is a common dash in the social science. Ideal type, when we are defining ideal type, actually Max Weber ka concept hai, when we are defining ideal type, we are defining ideal type as a mental construct. It is a mental model. It is a mental construction. So the correct answer for this is mental construct. Kyunki ideal type bante hi dimag mein hai. Actually ideal type is kya hai? Ideal type is are those mental models, those mental constructs which guides the researcher, which acts as a guide for a researcher. So ideal types कहाँ पर बनते हैं? Mind में बनते हैं, और that is why we can say that these are mental constructions या mental construct. So she is the correct answer for this question. Who believed that conflict might serve to solidify a loosely structured group? Actually the correct answer for this is Lewis Kuzer. क्योंकि Lewis Kuzer ने एक book लिखी है जिसका नाम है पॉजिटिव फंक्शंस ऑफ कॉन्फ्लिक्ट, ठीक है। पॉजिटिव फंक्शंस ऑफ कॉन्फ्लिक्ट एक्चुअली हमेशा Lewis Kuzer कहता है हमेशा कॉन्फ्लिक्ट नेगेटिव नहीं होता है, बिल्कुल नेगेटिविटी इसमें ज़्यादा नहीं होती है, बल्कि कभी कभार कॉन्फ्लिक्ट के जरिए पॉजिटिव चीज़ें भी आती हैं। वो कैसे, हाउ इज इट पॉसिबल? मैं एक एग्जाम्पल आपको दे रहा हूँ कि दो ग्रुप है यहाँ पे, ठीक है। मगर अगर एक ग्रुप अब डिवाइडेड होंगे आपस में, विदन डिवाइडेड होंगे, अब ए ग्रुप की लड़ाई बी ग्रुप के साथ हो रही है, जब लड़ाई के टाइम पे क्या करते हैं ये लोग सब इकट्ठा हो जाते हैं, ठीक। और इनको ये इकट्ठा कौन कर रहा है? दूसरे ग्रुप के साथ जो कॉन्फ्लिक्ट हो रहा है ना, तो वो उनको इकट्ठा कर रहा है। दैट इज वाई यहाँ पे हम कोशिश करें, जो ए ग्रुप है ना जो अभी तक डिवाइडेड था, ये कैसे यूनाइट हुए, ये कैसे इकट्ठे हुए? क्योंकि कॉन्फ्लिक्ट की वजह से, क्योंकि अब दूसरे ग्रुप के साथ उनको कॉन्फ्लिक्ट चल रहा है, दैट इज वाई दे गॉट यूनाइटेड, ठीक है। तो इसीलिए इसने कहा कि कॉन्फ्लिक्ट माइट सर्व टू सॉल्डिफाई, कभी कभार कॉन्फ्लिक्ट एक्ट करेगा एज टू सॉलिडिफाई, मजबूत बनाएगा ए लूज स्ट्रक्चर्ड ग्रुप, ठीक है। जो अभी तक लूज हुआ होगा या डिवाइड अपने आप में हुआ होगा, उसको ये बिल्कुल क्या सॉलिडिफाई कर लेता है, मजबूत कर लेता है, जैसे मैंने आपको एग्जाम्पल दे दी। उसके बाद क्वेश्चन नंबर 26 डैश डैश वॉज एडिड टू द इंडियन पेनल कोड 1860 में, विच मेड डाउरी डेथ ए स्पेसिफिक ऑफेंस पुनिशेबल विद ए मिनिमम सेंटेंस ऑफ इम्प्रिजनमेंट फॉर 7 years एंड ए मैक्सिमम इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ। यू हैव टू रिमेंबर दिस क्वेश्चन, ठीक है। सेक्शन 304B मेड डाउरी डेथ ए स्पेसिफिक ऑफेंस पुनिशेबल विद ए मिनिमम सेंटेंस ऑफ इम्प्रिजनमेंट फॉर 7 years एंड ए मैक्सिमम इम्प्रिजनमेंट फॉर लाइफ। क्वेश्चन नंबर 27 एनलाइटनमेंट थिंकर्स रिगार्डिंग ट्रेडिशनल वैल्यूज एंड इंस्टीट्यूशंस एज। एनलाइटनमेंट थिंकर्स जो है ना, वो इनका क्या विचार है ट्रेडिशनल वैल्यूज एंड इंस्टीट्यूशंस के बारे में? वो कहते हैं कि जो ट्रेडिशनल इंस्टीट्यूशनल एंड वैल्यूज है वो रुकावट बनते हैं किस में? ह्यूमन ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। सो द करेक्ट इनहिबिटिव मीन्स रुकावट बन जाना। सो वो कहते हैं कि दिस ट्रेडिशनल वैल्यूज एंड इंस्टीट्यूशंस स्टॉप्स ह्यूमन ग्रोथ एंड डेवलपमेंट। सो फर्स्ट इज द करेक्ट आंसर for this question. Which among the following is not observation of Emile Durkheim? Observation. Emile Durkheim ने किस किस बारे में बात की है ये हम जान लेंगे अभी, ठीक। Emile Durkheim has talked about, बिल्कुल this is first one is correct because Emile Durkheim has mentioned about this statement, suicide rates are higher in men than women, ठीक है। तो this is the correct one. Second, suicide rates are higher for those who are married than those who are single. Actually this statement is wrong because usne unmarried, usne kaha suicide rate jo hai na zyada kahan pe hoti hai, single jo log hote hain wahan pe zyada hote hain aur jo married log hote hain उनमें कम होती है, ठीक है। मैरिड लोगों में कम सुसाइड रेट्स पाए जाते हैं एज़ कम्पेयर टू जो लोग सिंगल होते हैं। ये आपको कंफ्यूज करने के लिए यहाँ पे स्टेटमेंट दिया गया, दिस इज नॉट द स्टेटमेंट ऑफ Emile Durkheim। उसने हाँ ही हैज स्टेटेड दैट सुसाइड रेट्स आर हायर फॉर अनमैरिड एज कम्पेयर टू मैरिड। यहाँ पे क्या लिखा हुआ है? मैरिड में ज़्यादा है एज कम्पेयर टू अनमैरिड। सो दिस इज रॉन्ग वन। सुसाइड रेट्स ये जो ऑप्शन है ये भी Emile Durkheim ने कहे हैं, ठीक। सो द रॉन्ग आंसर इज नॉट डैश डैश इज नॉट एन ऑब्जर्वेशन ऑफ Emile Durkheim। बी पार्ट उसकी ऑब्जर्वेशन नहीं है। क्वेश्चन नंबर 29 डैश डैश इज द प्लान
स्ट्रक्चर एंड स्ट्रेटजी ऑफ इन्वेस्टिगेशन, जहाँ पे आपको प्लान स्ट्रक्चर एंड स्ट्रेटजी आपको आएगा, सिंपली यू हैव टू से इट इज अ रिसर्च डिजाइन स्ट्रेटजी. रिसर्च डिजाइन इज नथिंग, इट इज अ ब्लूप्रिंट, इट इज अ प्लान, इट इज अ स्ट्रेटजी हाउ टू कैरी आउट अ रिसर्च. क्वेश्चन नंबर 30, अकॉर्डिंग टू इमाल दुर्खाइम ए रिलीजन इज अ यूनिफाइड सिस्टम. अब ये इमाल दुर्खाइम की डेफिनेशन है पूरी, मगर इसमें एक वर्ड को निकाला गया है. इमाल दुर्खाइम कह रहा है विच यूनाइट इन टू वन सिंगल मॉरल कम्युनिटी. कम्युनिटी इज द करेक्ट आंसर, क्योंकि नीचे दिया हुआ है कम्युनिटी. इसमें मॉरल के बाद इमाल दुर्खाइम की डेफिनेशन में कम्युनिटी है, मॉरल कम्युनिटी कॉल्ड चर्च. सो कम्युनिटी इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन. ठीक, क्वेश्चन नंबर 31, विच एक्ट क्रिमिनलाइजेस ट्रिपल तलाक इन इंडिया. एक्चुअली किसने ट्रिपल तलाक को क्रिमिनलाइज बनाया, ठीक है, जो रिसेंटली अभी आप आई होप कि ऑल ऑफ यू नो कि रिसेंटली 2019 में ये बिल पास की गई है रिगार्डिंग ट्रिपल तलाक, जिसका नाम था द मुस्लिम वुमेन प्रोटेक्शन ऑफ राइट्स ऑन मैरिज एक्ट 2019. सो करेक्ट आंसर इज दिस, बिकॉज दिस एक्ट क्रिमिनलाइजेज ट्रिपल तलाक इन इंडिया. क्वेश्चन नंबर 32, द लॉ ऑफ थ्री सिटीज इज एन आइडिया डेवलप्ड बाय ऑगस्ट कोम इन हिज वर्क. इसने ये जो लॉ ऑफ थ्री सिटीज है कहाँ पर डेवलप किया है, कोर्स द कोर्स इन पॉजिटिव फिलासफी ऑगस्ट कोम की बुक है. इसने इसमें लॉ ऑफ थ्री सिटीज का जिक्र किया, लॉ ऑफ थ्री सिटीज का जिक्र किया है और लॉ ऑफ थ्री सिटीज को बयान किया है. सो ए इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन. क्वेश्चन नंबर 33, According to Karl Marx, that death is an awareness that is key to sparking a revolution that would create a dictatorship of proletariat, transforming it from a wage earning propertyless mass into the ruling class. ठीक है, ये किसने कहा है, Karl Marx ने कहा है, ठीक है, मगर किस कौन सा चीज़ उनको अवेयर कर लेता है. एक्चुअली क्लास कॉन्शियसनेस उनमें जब जग जाते हैं तो वो लोग अवेयर हो जाते हैं. क्लास कॉन्शियसनेस का होना ही अवेयरनेस है, ठीक है. क्लास कॉन्शियसनेस मीन उनको पता लगता है कि हम कौन हैं. जब उनको पता चलता है हम कौन हैं, दे गेट यूनाइटेड एंड वर्क फॉर अ रेवोल्यूशन इन ऑर्डर टू क्रिएट डिक्टेटरशिप ऑफ प्रोलेटेरियट. सो क्लास कॉन्शियसनेस इज एन अवेयरनेस दैट इज अ की टू स्पार्किंग अ रेवोल्यूशन दैट वुड क्रिएट अ डिक्टेटरशिप ऑफ प्रोलेटेरियट. ठीक है, तो अकॉर्डिंग टू पी वी यन, डाइजेस्ट मे बी रिगार्डेड एज अ सिस्टमैटिक मेथड बाई विच ए पर्सन सेंटर्स मोर और लेस इमेजिनेटिवली इन टू द इनर लाइफ ऑफ ए कंपेरेटिव स्ट्रेंजर. एक्चुअली जब हम इंटरव्यू करते हैं, हम जो इंटरव्यूअर होता है और इंटरव्यू भी होता है, एक दूसरे के दिमाग में बिल्कुल घुस जाते हैं, मतलब जानने की कोशिश कर रहे हैं कि ये क्वेश्चन कौन मुझे पूछ सकता है और मैं इसको क्या आंसर. इंटरव्यू एक ऐसा सिस्टमैटिक मेथड है जिसके जरिए ए पर्सन एंटर्स मोर और लेस इमेजिनेटिवली इन टू द इनर लाइफ ऑफ ए कंपेरेटिव स्ट्रेंजर हु इज द ऑथर ऑफ साइंटिफिक सोशल सर्वे एंड रिसर्च बुक का. एक्चुअली द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज पी वी यंग. इसी ने पी वी यंग ने लिखी है ये, ठीक है, ऑथर ऑफ द साइंटिफिक सोशल सर्वे एंड रिसर्च. 36, a blueprint of the procedure that enables the researcher to maintain control over the all factors. जहाँ पे control की बात आए वहाँ पे हम experimental research कहते हैं, ठीक है. तो यहाँ पे a blueprint, वो ऐसा design बताइए, blueprint कहते हैं design को, blueprint कहते हैं नक्शे को, model को. blueprint of the procedure जहाँ पे that enables the researcher, जो एक researcher को क्या ताकत देता है, to maintain control over all the factors, उन factors को जितने भी factors हैं उनको control कर पा सकता है वो, that may affect the result of the experiment. बिल्कुल जो result जो affect कर सकता है नतीजे को जो experiment के जरिए आ सकता है, ठीक है, इस term में उसको हम क्या कहते हैं, उसको हम experimental research design कहते हैं, ठीक है. क्वेश्चन नंबर 37, विच कमिटी वॉज एस्टेब्लिश टू रिव्यू द मेथडोलॉजी फॉर मेजरमेंट ऑफ पॉवर्टी इन इंडिया. एक्चुअली बलवंत राय मेहता कमेटी, इट वॉज रिलेटेड टू पंचायती राज. सी रंगाराजन कमेटी, दिस कमेटी हैज़ बीन एस्टेब्लिश टू रिव्यू द मेथडोलॉजी फॉर मेजरमेंट ऑफ पॉवर्टी इन इंडिया. ठीक है, इसी को बिल्कुल रिव्यू करने के लिए एस्टेब्लिश किया गया इस कमेटी को, ठीक है, किसको रिव्यू करने के लिए, मेजरमेंट ऑफ पॉवर्टी, ठीक है. जस्टिस वर्मा कमिटी इज रिलेटेड क्रिमिनल प्रोसीजर, इट इज रिलेटेड, इट डील्स विद क्राइम. कोथारी कमीशन डील्स विद एजुकेशन. सो द करेक्ट आंसर इज सी रंगाराजन कमिटी, दैट वाज एस्टेब्लिश्ड टू रिव्यू द मेथोडोलॉजी फॉर मेजरमेंट ऑफ पॉवर्टी इन इंडिया.
क्वेश्चन नंबर 38, जोहर सिमल डिस्टिंग्विश्ड दीज डिफरेंट फॉर्म्स ऑफ सोशियोलॉजी. उसने जैसे जैसे इमल दुर्खाइम ने डिफ्रेंशिएट किया है सोशियोलॉजी को इनटू वेरियस ब्रांचेस, फॉर एग्जांपल जनरल सोशियोलॉजी, सोशल मॉर्फोलॉजी एटसेट्रा एटसेट्रा, ठीक है. तो इसी तरीके से जोहर सिमल ने भी डिस्टिंग्विश किया है किसको, सोशियोलॉजी को इनटू डिफरेंट फॉर्म्स. फर्स्ट उसका जो करेक्ट सीक्वेंस करेक्ट आंसर है दैट इज जनरल सोशियोलॉजी, फिलोसफिकल सोशियोलॉजी एंड फॉर्मल सोशियोलॉजी इज द करेक्ट आंसर, जिसमें जोहर सिमल ने सोशियोलॉजी को डिस्टिंग्विश किया है, ठीक है. नंबर 39, हु अमंग द फॉलोइंग डिफाइंड रिलीजन एज द बिलीफ इन सुपरनेचुरल फोर्सेस या सुपरनेचुरल बीइंग. एक्चुअली करेक्ट आंसर है ईवी टाइलर. ईवी टाइलर ने ही स्पिरिचुअल बीइंग्स की बात की, ईवी टाइलर ने ही सोल्स की बात की है, किसमें, एनिमिज्म में. एनिमिज्म में इसी की थीरी है, ठीक, जहां पे वो बात करता है कि सोल्स की, जहां पे वो बात करता है सुपरिटिस की. सो ईवी टाइलर इज द करेक्ट आंसर. क्वेश्चन नंबर 40, सोशलाइज इज द प्रोसेस बाय विच इंडिविजुअल्स सिंपली लर्न द कल्चर ऑफ देयर ओन सोसाइटी. इट इज सिंपल, ठीक है. सोशलाइजेशन कहते ही इसी, अपनी सोसाइटी का कल्चर लर्न करने को हम सोशलाइजेशन कहते हैं. क्वेश्चन नंबर 41, व्हेन द टोटल एरिया ऑफ द रिसर्च इंटरेस्ट इज लार्ज. याद रखना, दिस इज इंटरेस्टिंग क्वेश्चन, यू मस्ट रिमेंबर दिस क्वेश्चन. व्हेन द टोटल एरिया ऑफ द रिसर्च इंटरेस्ट इज लार्ज, जब हमारे पास बहुत ज़्यादा रिसर्च इंटरेस्ट बहुत ज़्यादा लार्ज होगा, ठीक है. ए कॉन्वीनियंट वे इन विच अ सैम्पल मे बी सिलेक्टेड इज टू डिवाइड द एरिया इन टू नंबर ऑफ स्मॉलर नॉन ओवरलैपिंग एरियाज, उसको हम क्लस्टर सैम्पलिंग कहते हैं. कहाँ तक, यहाँ तक अगर हमारा क्वेश्चन होगा तो उसको हम क्लस्टर सैम्पलिंग कहते हैं. मगर उसके बाद जो स्टेटमेंट, सेकंड स्टेटमेंट ऐड हो रहा है दैट इज एंड देन रैंडमली सिलेक्टिंग ए नंबर ऑफ सच स्मॉलर एरियाज, दिस टाइप ऑफ सैम्पलिंग इज कॉल्ड मल्टी स्टेज रैंडम सैम्पलिंग. इसको हम दिस स्टेज इज कॉल्ड मल्टी स्टेज सैम्पलिंग, क्योंकि पहले स्टेज पर हम खाली डिवाइड कर रहे हैं, ठीक है. दूसरे स्टेज में हम क्या है, सिलेक्ट कर रहे हैं, ठीक है. पहले स्टेज में हम डिवाइड कर रहे हैं इनटू नंबर ऑफ डिवाइड द एरिया इनटू नंबर ऑफ स्मॉल नॉन ओवरलैपिंग एरियाज एंड देन रैंडमली सिलेक्टिंग ए नंबर ऑफ सच स्मॉलर एरियाज, दिस टाइप ऑफ सैंपलिंग इज कॉल्ड मल्टी स्टेज सैंपलिंग. क्वेश्चन नंबर 42, पीपल टेंड टू मैरी पीपल ऑफ सिमिलर रेस, एज, एजुकेशन, रिलीजियस एफिलिएशन एंड सोशल क्लास. दिस बिहेवियर रिफ्लेक्टेड द प्रैक्टिस ऑफ, इसको होमोगैमी कहते हैं. क्योंकि सेम, यहाँ पे होमो का मतलब होता है सेम, चाहे वो रेस का हो, चाहे वो सेम एज का हो, चाहे वो सेम एजुकेशन का हो, चाहे वो सेम रिलीजियस. क्वेश्चन नंबर 43, हु सेड इन जनरल द वर्ड्स क्वेश्चनर रेफर्स टू द टू अ डिवाइस फॉर सिक्योरिंग आंसर्स टू क्वेश्चंस बाय यूजिंग अ फॉर्म विच द रेस्पोंडेंट फिल्स इन हिमसेल्फ. तो गुड, GOOD, गुड एंड हैट, इन्होंने कहा है इस चीज़ को. सोशल कंट्रोल इज द प्रोसेस एनफोर्सिंग कॉन्फर्मिटी. एफ ली प्ले वॉज फर्स्ट इंट्रोड्यूस द एफ फेडरिक ली प्ले फर्स्ट इंट्रोड्यूस द केस स्टडी मेथड इन टू द सोशल साइंस इन 1829 टू स्टडी द. किस चीज़ को स्टडी करने के लिए इसने इस्तेमाल किया है केस स्टडी को, सबसे पहले फैमिली बजट को. एक्चुअली फैमिली बजट के बगैर किसी जगह आपको इसी ऑप्शन में आपको फैमिली एटीट्यूड, फैमिली बिहेवियर, फैमिली इंट्रैक्शन दिखेंगे, तो दैट इज़ ऑल्सो द करेक्ट आंसर. क्योंकि ये आधा ही जो करेक्ट जो पूरा स्टेटमेंट है, फैमिली बजट, फैमिली इंट्रैक्शन, फैमिली बिहेवियर एंड फैमिली इंट्रैक्शन. सो किसी जगह इसके बदले फैमिली इंट्रैक्शन, फैमिली एटीट्यूड, फैमिली बिहेवियर को स्टडी करने के लिए इसने इस्तेमाल किया है केस स्टडी को सबसे पहले, तो दैट इज़ ऑल्सो द राइट वन. सो द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज बी. अहमद ब्रदर इज हिज डैश डैश. अहमद ब्रदर क्या है, उसका कंसंजीनियल, क्योंकि कंसंजीनियल इज अ ब्लड रिलेशनशिप. कंसंजीनियल किम, उसको कहते हैं जो ब्लड पर रिलेटेड होता है, ब्लड से रिलेटेड होता है. सो फर्स्ट ऑप्शन इज द करेक्ट ऑप्शन फॉर दिस क्वेश्चन. विच ऑफ द फॉलोइंग इज नॉट ट्रू अबाउट प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग. प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग के रिलेटेड कौन सा चीज़ ट्रू नहीं है. प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग को डिफाइन करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आई हैव ऑलरेडी डिस्कस्ड दैट इन अर्लियर लेक्चर्स. सो एवरी मेंबर ऑफ पॉपुलेशन हैज़ एन नोन चांसेस एंड इक्वल चांसेस ऑफ बींग सिलेक्टेड, ठीक है, ऑफ बींग सिलेक्टेड. दिस इज द करेक्ट वन. सेकेंड, द ऑब्जर्वेशन आर नॉट यूज फॉर जनरलाइजेशन पर्पज. ये जरूरी नहीं हम कर सकते ऑब्जर्वेशन जो हम इसके जरिए हासिल कर सकते हैं, वी कैन यूज देम टू जनरलाइज द फॉर जनरलाइजिंग द थिंग्स. सेकंड, थर्ड, इट गिव्स यू द बेस्ट चांस फॉर टू क्रिएट अ सैंपल दैट इज ट्रूली रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पॉपुलेशन. यस, इट विल गिव अस द चांस टू क्रिएट अ सैंपल दैट इज ट्रूली रिप्रेजेंटेटिव ऑफ द पॉपुलेशन.
डी सिंपल रैंडम सैम्पलिंग एंड स्ट्रेटिफाइड रैंडम सैम्पलिंग आर अमंग इट इज टाइप्स जरूरी है बिल्कुल दिस इज राइट वन क्योंकि स्ट्रेटिफाइड सैम्पलिंग और रैंडम सैम्पलिंग जो है ना दो टाइप्स है किसकी प्रोबेबिलिटी सैम्पलिंग के सो रॉन्ग आंसर है इसमें वो बी है 48 डायजेस्ट इज द फॉर्म ऑफ पॉलीएंड्री इन विच ए वुमेन इज मैरिड टू टू और मोर मैन हु आर ब्रदर्स पॉलीएंड्री हम किसे कहते हैं सिंपली जहाँ पे एक फीमेल हो और बहुत सारे उसके मेल्स एज ए हस्बैंड हो ठीक तो उनको हम क्या कहते हैं उसको हम पॉलीएंड्री कहते हैं एक वाइफ हैविंग वन वाइफ हैविंग मनी हस्बैंड उसको हम पॉलीएंड्री कहते हैं मगर अगर आपस में इस वाइफ के जो हस्बैंड है आपस में वो ब्रदर्स है तो उसको हम फ्रेटरनल पॉलीएंड्री कहते हैं ठीक है फ्रेटरनल पॉलीएंड्री कहते हैं ठीक अगर आपस में वो आप एक ही वाइफ को शेयर करते हैं मगर वो आपस में ब्रदर्स है तो उसको हम फ्रेटरनल पॉलीएंड्री कहते हैं ठीक हु सेड देयर इज नो एब्सोल्यूट ऑब्जेक्टिव साइंटिफिक एनालिसिस ऑफ कल्चर ऑफ सोशल फेनोमेना इंडिपेंडेंट ऑफ स्पेशल एंड वन साइडेड व्यू पॉइंट्स अकॉर्डिंग टू विच दे आर सिलेक्टेड एनालाइज्ड एंड ऑर्गेनाइज्ड फॉर एक्सपोजिटरी पर्पजेज ठीक है ये मैक्स वेबर ने क्या कहा है क्योंकि वो अगस्त को उनको चैलेंज कर रहा था कि आप ऑब्जेक्टिविटी के बारे में बात कर रहे हो खाली वन साइडेड हो रहे हैं तो आपको यू मस्ट टॉक अबाउट सब्जेक्टिविटी आपको सब्जेक्टिविटी के ऊपर भी बातें करने क्योंकि सब्जेक्टिविटी एंड ऑब्जेक्टिविटी आर द टू साइड्स ऑफ द सेम कॉइन वी कांट लीव वन एंड स्टडी अनदर दिस इज इम्पॉसिबल दिस इज नॉट अ फेयर सो द करेक्ट आंसर इज मैक्स वेबर ही हैज गिवन दिस स्टेटमेंट Who among the following is not associated with the conflict theory, conflict perspective के साथ कौन जुड़ा नहीं है Karl Marx, conflict theorist था ठीक है सी डब्ल्यू मिल्स conflict theorist था इमल दुर्खाइम he was not a conflict theorist, he was a functionalist. Ralph Dahrendorf, ये conflict theorist था So, इमल दुर्खाइम conflict theory से नहीं जुड़ा था So, correct answer is इमल दुर्खाइम Enlightenment philosophers were inclined to reject it. वो क्या चाहते थे किसको reject करना चाहते थे वो ठीक है Belief in traditional authority. इसको वो रिजेक्ट करना चाहते थे या रिजेक्ट कर रहे थे ठीक है क्योंकि एम्पिरिकल एनलाइटनमेंट किस चीज़ पे फोकस कर रहा था एम्पिरिकल रिसर्च पे रीजन रैशनलिटी पे और सोशल चेंज पे वो फोकस कर रहा था ठीक है तो जो चीज़ नहीं है जिस चीज़ पे एनलाइटनमेंट फोकस नहीं कर रहा था वो बिलीफ इन ट्रेडिशनल अथॉरिटी इस पर वो फोकस नहीं कर रहे थे सो करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज बिलीफ इन ट्रेडिशनल अथॉरिटी Question number 52. Who said any social cultural system alters by virtue of its own forces and properties? ठीक है तो प्रीतम सोरकिन the correct answer for this question. Question number 53. The questionnaire was invented by the Diogenes in 1838. ठीक है मगर इससे इन ऑप्शंस के बगैर आपको you must remember this कि Francis Galton was the person who first invented questionnaire. And it was used by Statistical Society of London in 1838. Statistical Society of London in 1838. Diogenes suicide occurs when a person is excessively regulated. Actually, तब जब ज़्यादा regulation होती है over the members of the society, एक society की तो उसको at that time अगर दो सर्कमस्टेंसेज में कोई सुसाइड कर लेता है उसको हम क्या कहते हैं उसको हम फैटलिस्टिक सुसाइड कहते हैं एनोमिक कहाँ पे होती है जब रेगुलेशन कम होती है सोसाइटी की और इट इज इंडिविजुअल इगोइस्टिक कहाँ होती है जब इंटग्रेशन कम होती है ऑफ मेंबर्स विद हिज सोसाइटी सो द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज फैटलिस्टिक सुसाइड ऑकर्स व्हेन अ पर्सन इज एक्सेसिवली रेगुलेटेड The overall criticism of structural functionalism is it is inability to deal with. Actually, वो उसमें ये कमजोरी थी कि वो चेंज कॉन्फ्लिक्ट और कॉम्पिटिशन पर फोकस नहीं कर रहा था सबसे बड़ा डिमेरिट बना इस चीज़ का सबसे बड़ा क्रिटिक बना किस चीज़ का स्ट्रक्चरल फंक्शनलिज्म का Who among the following has carried out a comparative study of custom and religion in variety of cultures? ठीक है Maurice Ginsburg is the correct answer. इसी ने बिल्कुल comparative study की है किसका custom की और religion की In Diogenes, Marx identified Diogenes types of alienation. Actually, Marx ने in which book? In Economic and Philosophy Manuscripts of 1844 में इसने study किया है किस चीज़ को four types of alienation इसने बताया है इसमें ठीक है You must remember this book. 58 Diogenes refers to the ability to judge without partiality and external influence Diogenes refers to the ability किसको हम
वो कौन सी ताकत है जिसके जरिए जज कर सकते हैं विदाउट पार्शलिटी और एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस, वो है ऑब्जेक्टिविटी। ऑब्जेक्टिविटी मीन्स रियलिटी, उसको हम जज कर सकते हैं किसी भी विदाउट एनी इन्फ्लुएंस, विदाउट एनी एक्सटर्नल इन्फ्लुएंस, ठीक है। ऑब्जेक्टिविटी इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन। सोशोलॉजिस्ट एंथ्रोपोलॉजिस्ट यूज कल्चर, वो इस्तेमाल करते हैं कल्चर एज ए कलेक्टिव नाउन फॉर दे किस चीज़ को रेफर करने के लिए। फॉर एग्जांपल कलेक्टिव नाउन, हम कलेक्टिव नाउन के जरिए फॉर एग्जांपल पीपल की बात करते हैं। पीपल मीन्स नॉट पर्टिकुलर पीपल बट सब होल कैटेगरी की बात हो रही है। डॉग्स, ठीक है, या एनिमल्स, होल कैटेगरी की बात हो रही है, ठीक है। तो इसी तरीके से यहाँ पर कलेक्टिव नाउन पर फोकस किया जा रहा है, ठीक है, कलेक्टिव नाउन की बात हो रही है। तो सिम्बॉलिक एंड लर्नड एस्पेक्ट्स ऑफ ह्यूमन सोसाइटी, ह्यूमन सोसाइटी इज ए कलेक्टिव नाउन, ठीक है। यहाँ पे बिल्कुल हम ह्यूमन सोसाइटी में एक पर्टिकुलर इंडिविजुअल की बात नहीं करते हैं, बल्कि पूरी सोसाइटी की बात कर रहे हैं, ठीक है। सो सोशोलॉजिस्ट एंड एंथ्रोपोलॉजिस्ट यूज कल्चर एज ए कलेक्टिव नाउन फॉर सिम्बॉलिक एंड लर्नड एस्पेक्ट्स ऑफ ह्यूमन सोसाइटी, ठीक। दिस इज द करेक्ट आंसर, यू मस्ट रिमेंबर इट, ठीक है। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है जो आपको सब जगह नहीं मिलेगा, तो मगर यहाँ पे ध्यान कर रखना है कलेक्टिव नाउन किसे कहते हैं, जहाँ पे हम कलेक्टिविटी किसी चीज़ को रिप्रेजेंट करें, और ह्यूमन सोसाइटी यहाँ पे कलेक्टिविटी नाउन है और ये सिम्बॉलिक एंड लर्नड एस्पेक्ट्स ऑफ ह्यूमन सोसाइटी को रिप्रेजेंट कर रहा है। क्वेश्चन नंबर 16, डायजेस्ट स्टेज रिलाइज ऑन सुपरनेचुरल और रिलीजियस एक्सप्लेनेशंस ऑफ द फिनोमेना ऑफ ह्यूमन बिहेवियर, ठीक है। जहां पे भी सुपरनेचुरल एक्सप्लेनेशंस आएंगे, रिलीजियस एक्सप्लेनेशंस आएंगे, तो यू मस्ट रिमेंबर दैट इट इज अ थियोलॉजिकल स्टेज। जहां पे भी बिल्कुल एबस्ट्रैक्ट इन नेचर या एबस्ट्रैक्ट थिंग से डील करना होगा, सो इट मीन्स मेटाफिजिकल विच आर बियॉन्ड आवर इमेजिनेशन। तो पॉजिटिव सिंपली मीन्स दोज विच आर साइंटिफिक, जहां पे हम साइंटिस्ट फिक चीज़ों से डील करते होंगे उसको हम साइंटिफिक या पॉजिटिव स्टेज कहते हैं, ठीक है। थियोलॉजिकल का दूसरा नाम है फिक्टिशियस स्टेज, और सेकंड मेटाफिजिकल का नाम है, दूसरा नाम है एब्स्ट्रैक्ट स्टेज, पॉजिटिव स्टेज का दूसरा नाम है साइंटिफिक स्टेज। सो द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन इज, जहाँ पे हम सुपरनेचुरल रिलीजियस एक्सप्लेनेशन ऑफ फिनोमेना ऑफ ह्यूमन बिहेवियर को फोकस कर रहे हैं, ठीक है, ज़्यादातर सुपरनेचुरल और रिलीजियस एक्सप्लेनेशन को होली सोली रिस्पॉन्सिबल ठहराते हैं, वो थियोलॉजिकल स्टेज है। सो दिस इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन, थियोलॉजिकल स्टेज इज द करेक्ट आंसर फॉर दिस क्वेश्चन।